بسم الله الرحمن الرحيم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان متفق عليه يروى يروي عن ابن عمر رضي الله عنهما حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے روایت قال فرماتے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی نبی نے فرمایا کہ بنی الاسلام و اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے علی خمسن پانچ چیزوں پر پانچ ستونوں پر شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد عبدہ و رسولہ ایک اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد اللہ کے خاص بندے ہیں وہ رسول ہو اور آپ کے رسول ہیں دوسری چیز و اقام الصلاۃ نماز قائم کر لینا تیسری و ایتاء الزکات زکوٰۃ ادا کر لینا چوتھی چیز ہے والحج حج اور پانچواں ہے کہ وصوم رمضان رمضان کے روزوں کا اہتمام کرنا متفق ہونا دے ہو گیا مولانا مولانا آپ نے اگر دیکھا ہو کہ بسا اوقات ایک خیمہ قائم کیا جاتا بڑا سا خیمہ اس کے درمیان میں ایک بنیادی ایک ستون ہوتا ہے بنیادی ستون ہوتا ہے کہ جو اس کو اس طریقے پر لگاتے ہیں اور پھر کناتیں ہوتی ہیں رسیوں سے چاروں طرف سے اس کو ادھر باندھا ادھر باندھا ادھر باندھا ادھر باندھا لیکن درمیان میں بنیادی جو اس کے ایک ستون ہے پلر ہے وہ ایک لکڑی ہے ستون ہے کہ جس پر وہی ہے کہ اس کو قائم کر باقی اس کو پھیلانے کے لیے ادھر الگ ہی ہے کہ کنات باندھ کر کے اس کو باندھا گیا ادھر الگ ادھر چاروں طرف سے یہ شہادت اللہ الہ الا اللہ ایمان جو تصدیق قلبی ہے چونکہ ساری تفصیلات آپ پڑھ چکے ہیں ایمان تصدیق قلبی بنیادی چیز یہی درمیان والا ہے اور چاروں یہ قناتیں نماز روزہ زکوٰۃ اور حج یہ چاروں قناتیں ہیں اب اگر یہ کہ شہادت اللہ الہ الا وان محمد عبدہ ورسولہ اس تصدیق قلبی کے ساتھ اس شہادت کے ساتھ یہ چار قناتیں اگر موجود ہیں تو یہ خیمہ جو ہے نا یہ خیمہ یہ کامل الافادہ ہے کامل الاستفادہ ہے اس سے مکمل آپ استفادہ کریں گے اور اگر یہ کہ یہ قناتیں نہ ہوں تو پھر بھی وہ خیمہ کھڑا تو رہے گا وہ خیمہ کھڑا تو رہے گا لیکن وہ لنگڑا لوڑا قسم کا خیمہ ہوگا وہ زیادہ قابل استفادہ نہیں ہوگا تو یہ چار چیزیں نماز روزہ زکوٰۃ حج اگر ہے اور ساتھ ساتھ یہ کہ یہ درمیان والا جو عمود ہے یہ درمیان والا جو ستون ہے یہ بھی ہے تو پھر یہ کامل اور مکمل ہے اور اگر یہ چاروں نہیں ہے درمیان والا ہے تب بھی یہ لنگڑا لوڑا قسم کا ایمان یہ لنگڑا لوڑا مومن ہے لنگڑا لوڑا قسم کا مسلم ہے آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا یہ ہے مولانا ان کے ساتھ اس کو تشبیہ دی یہ ایک بات ہوگی بنی الاسلام ہو اسلام کی بنیاد رکھی گئی علی خمسن لیکن علی خمسن میں یہ ہوتا ہے یہ چیزیں اسلام کے مغایر نہیں ہے بہرحال یہ جو پانچ چیزیں ہیں یہ اسلام کے مغایر نہیں ہے لیکن مبنی اور مبنی علیہ میں ایک دوسرے میں تغایر ہوتا ہے دیکھیے یہ جو چھت ہے یہ مبنی ہے اور دیواریں مبنی علیہ ہے چھت مبنی ہے دیواریں اور پلر مبنی علیہ ہے اور ظاہر ہے کہ چھت الگ چیز ہے چھت دیواریں نہیں دیواریں چھت نہیں ہے یعنی سبت تغایر بینہما ان کے درمیان میں تغایر ہے یہاں ایسا نہیں ہے یہاں بنی الاسلام جو اسلام ہے یہی پانچ چیزیں ہیں اور یہ پانچ چیزیں یہی اسلام ہیں آپ کو سمجھ نہیں ہے تو اس لیے اللہ آپ کا بھلا کرے یہ علی خمسن میں یہ جو علی ہے یہ علی من کے معنی میں ہوگا اب ہوگا کہ بنی الاسلام من خمسن اسلام کی بنیاد حاصل ہے پانچ چیزوں سے لہذا یہ علی کو من کے معنی میں کر دیے تو یہ چھوٹا سا اشکال تھا یہ ختم ہو گیا کس کو سمجھ میں آ گیا یہ ایک بات ہوگی اس کو نوٹ کر لینا دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ حج کو یہاں پر مقدم کر دیا اور سوم رمضان کو مؤخر کر دیا لیکن صحیح روایت میں زیادہ تر یہ کہ سوم رمضان مقدم ہے اور حج مؤخر ہے سوم رمضان مقدم ہے اور حج یہ ہے کہ مؤخر ہے کیوں اس کی بنیادی وجہ ہے کہ سوم رمضان رمضان کے روزے دو ہجری میں دو میں اس کی فرضیت ہے برخلاف اللہ آپ کا بلا کرے حج کے کہ حج کی فرضیت چھ میں ہے یا نو میں ہے حج کی فرضیت چھ میں ہے یا نو میں ہے خلاص یہ نکلا کہ ان الحج مؤخر عن صوم رمضان وصوم رمضان مقدم عن الحج حج پر مقدم ہے اس لیے یہ جو ترتیب یہاں پر جو نقل کی ہے والحج وصوم رمضان حج کو مقدم کر دیا صوم رمضان کو مؤخر کیا
तो आप ये कह दें कि ये वाव तरतीब के लिए नहीं है, लेकिन सही रिवायत में हकीकत में सौम रमज़ान मुकदम है और हज मुअख्खर है। अल्लाह के बंदों कुछ पहले पढ़ा नहीं पढ़ा, ये जो वाव है ये वाव तरतीब के लिए नहीं है। इस तरह होता रहता है। आपने देखा होगा शर तहजीब की मैं इबारत एक दो इबारतें आपको बता देता हूँ। इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन, इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन, इयाक नअबुदु इबादत मुकदम है और नस्तईन मुअख्खर है। हालांकि हकीकत में आप गौर करेंगे तो इस्तेआनत मुकदम है, इबादत मुअख्खर है। हाँ मलंगो, इसलिए कि व इयाक नस्तईन का मतलब यह है नस्तईनु कफिल उमूर कुल्लिहा, तमाम आमाल में तमाम उमूर में हम आपकी मदद चाहेंगे। तो तमाम उमूर में ये इजाब कुल्ली है नस्तईनु कफिल उमूर कुल्लिहा, तमाम उमूर में हम आपके मदद को चाहते हैं। तो तमाम उमूर में से एक अमर इबादत है। तो अब आप ये कहेंगे अल इबादत तो अमर मिन अल उमूर, इबादत भी उमूर में से एक अमर है। वकुल्लु अमरिन युस्तआनु फीही बिल्लाह, और हर अमर के अंदर अल्लाह से मदद ली जाती है। फल इबादत तो युस्तआनु फीहा बिल्लाह, लिहाजा इबादत में भी अल्लाह की मदद ज़रूर। अल्लाह की मदद ना हो तो तुम्हारा बाप इबादत करेगा, तुम कैसे इबादत करोगे? आप उर्दू समझते नहीं समझते? तो हकीकत में अल्लाह आपका भला करे, इस्तेआनत मुकदम है। तरतीब नफ्सुल अमरी के अतबार से इबादत इस्तेआनत मुकदम है, इबादत मुअख्खर है। लेकिन लफ्ज़ों के अंदर इबादत मुकदम है और इस्तेआनत मुअख्खर है, इबादत की अहमियत को ज़ाहिर करने के लिए। अगर ये समझ में ना आ जाए तो इसको समझो, या मरियम मुखनुती ली रब्बिकी वस्जुदी वरकई, अल्लाह की फरमान बरदारी करो, इबादत करो, इरकई वस्जुदी, उखनुती ली रब्बिकी वस्जुदी वरकई, पहले सजदा फिर रुकू। हालांकि पहले रुकू होता बाद में सजदा होता है। या मरियम मुखन, ये शरत अजीम है लेकिन आप लोगों को पता भी नहीं, अल्लाह के बंदो ये शरत अजीम बकायद है ये। या मरियम मुखनुती ली रब्बिकी वस्जुदी वरकई मार राकेन, तो अलवाव लेसत ली तरतीब, वाव तरतीब के लिए नहीं है। चुनांचे अगर आप पहले पाँव को धोते हैं, उसके बाद हाथों को धोते हैं, फिर उसके बाद चेहरे को धोते हैं, फिर सर का मसा करते हैं, तब भी वजू आपका हो जाएगा। इदा कुमतुम इला सलाति फ़ग़सिलु वुजूहकुम व अयदियकुम इला मराफ़िक़ वामसहू बिरुसूसिकुम व अर्जुलकुम इला अल-काबैन। वाव अलवाव लैसत लित्तरतीब, कुछ मतलब पड़ गया। तो एक ये कि वाव तरतीब के लिए नहीं है। दूसरा मसला बहरहाल मैंने अर्ज़ किया कि सही रिवायत में यह है कि अस्सौम मुकद्दम अला अल-हज, हज पर मुकद्दम है। और तीसरा फर्जियत के अतबार से भी उसकी फर्जियत दो में है, और हज की फर्जियत यह कि छः में या नौ के अंदर है। आपको मसला समझ में आ गया? ये जी चौथी बात यह है, इकामतुस्सलात भी मुफ़रद है, ईतुज़्ज़कात भी मुफ़रद है, सौम रमज़ान भी मुफ़रद है। तो चाहिए कि मुफ़रदात को एक साथ ज़िक्र किया जाए। और अल-हज जो हज जो है ना मुरक्कब है, ये मुरक्कब मिन अल-माल वल बदन है। हज में आपका माल भी खपता है और आपका बदन भी खपता है। ज़कात के अंदर सिर्फ माल है, ज़कात के सलात के अंदर सिर्फ बदन है, इकामतुस्सलात में सिर्फ अल्लाह का वला करके है बदन है, ईतव ज़कात में सिर्फ माल है, सौम रमज़ान में भी सिर्फ बदन है। समझे, ये मुफरदात हैं, इनको एक साथ जिक्र किया जाए। और हज जो है ना मुरक्कब मिनहुमा, और मुरक्कब अल्लाह का वला करे क्या है, तबई तौर पर भी मुअख्खर है, वज़ई तौर पर भी उसको मुअख्खर होना चाहिए। और मुफरदात जो है ना तबई तौर पर मुकदम है, और वज़ई तौर पर भी उनको मुकदम होना चाहिए। समझता है? अरे चौथी बात समझो, वो ये है कि इबादत की दो किस्में हैं। बाज़ अक्साम इस किस्म के हैं कि तताल्लुक़ भी जमाल ही भी जलाल ही, और बाज़ का ताल्लुक़ ये है कि भी जमाल ही आपकी जमाल के साथ। बाज़ इबादतें अल्लाह की जलाल के साथ, आर्डर के साथ, और उसके सख्त आर्डर के सामने आर्डर से उनका ताल्लुक़ है, और बाज़ का ताल्लुक़ उनकी जमाल से है। इश्क और जमाल, समझते हैं? अल्लाह की कुछ जो है ना सिफाती जलाल है, कुछ सिफाती जमाल है। जलाल में आर्डर है, नमाज का ताल्लुक, ज़कात का ताल्लुक, सौम रमज़ान का ताल्लुक, ये अल्लाह का वाला नहीं। ज़कात और सलात ये दोनों के दोनों इनका ताल्लुक जलाल से।
अब्बा के अंदर जलाल होता है, अल्लाह का जलाल है, आर्डर कि तू चाहे उस्ताद है या शेख हदीस है या शेख तफसीर है, चल उठा ले हाथ, खाली करके दिखा दे मुझे। तो आप तकबीर तहरीम में हाथ उठाते हैं और आप अल्लाह से ये पक्का वादा करते कि हर्रम तो कुल शैन मिन उमूर दुनिया अला नफसी फी सलाते, नमाज के दौरान दुनिया की सारी चीज़ें मेरे ऊपर हराम हो गई। ये तकबीर तहरीम है। तहरीमुल अशिया दुनवियत अशिया दुनविया को हराम करार देना थी असनाए सलात नमाज के दौरान, इसीलिए तो तकबीर तहरीम। तलाशी देते पुलिस वालों को जैसे हाथ उठाते हैं, फौजियों को तलाशी देते, समझ रही है कि नहीं? ये हो गया तकबीर, चाहे उस्ताद हो या शेख हदीस हो शेख, फिर उसके बाद हाथ बांधना है, उस्ताद भी बांधेगा, इमाम भी बांधेगा, मुक्तदी भी बांधेंगे, फिर उसके बाद रुकू में जाना, ये जलाल है। सजदे में अपनी पेशानी को रगड़ना है, ये जलाल है। खुदा का आर्डर है, इसमें न पीर तरीकत मुस्तस्ना है, न अबू बकर मुस्तस्ना है, न उमर मुस्तस्ना है, बल्कि मेरा मोहम्मद भी मुस्तस्ना नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप समझे मिलूंगो ए जी, ये सिफत जलाल है। ज़कात में आप पसीना आपका बहेगा, सर्दी में गर्मी में मुल्क से दर बदर बाहर जा करके आप पैसे कमाएंगे, कुछ भी करो, लेकिन साल के आखिर गुजरने में जब निसाब आपके पास मौजूद है तो 40वां हिस्सा फ़कीर को देंगे और तुम्हारा बाप देगा, हर सूरत में देना है, समझ रही हूँ, देना है आपको। इसलिए कि ज़कात फ़र्ज़ है और कर्ज फ़र्ज मर्ज़ इनको छोड़ो नहीं, बोलो। कर्ज़ भी आपको देना है, फ़र्ज भी आपको पढ़ना है, मर्ज़ का भी इलाज करना है, वरना मरोगे, तबाह हो जाओगे। कर्ज़ फ़र्ज मर्ज़, कुछ बोले पड़ गया। ये अल्लाह की सिफत जलाल से, और सौम रमज़ान के अंदर ये जमाल है कि खूबसूरत के जमाल पर, खूबसूरती पर आशिक होकर के आशिक को न खाने का पता चलता है, न पीने का पता चलता है। आशिक पागलों की तरह गलियों में घूमता फिरता है, समझ रही है कि नहीं, घूमता फिरता है। वलकद अमर अलत दियार दियार लैला उकबिल जल जिदारा वजल जिदारा, जल जिदारा है और अलिफ इशबा के लिए, ज इसमें इशारा इजाफत नहीं है। उकबिल जल जिदारा वजल जिदारा वमा हब्बु दियारी शगफ न कलवी वलाकिन हब्बु मन सकन दियारा, मैं इस दीवार को और इस दीवार को चूमता हूँ क्योंकि मेरा लैला यहाँ से गुजरा है, लैला गुजरी है यहाँ से, इसलिए मैं इनको अल्लाह का भला कर बोस रहे थे। रोज़ेदार भी इसी तरीके पर अल्लाह का भला कर क्या है, अल्लाह के इश्क में न खाने का पता है, न पीने का पता है, न जिनसी ख्वाहिश का, ये जमाल है। हज के अंदर बिल्कुल पागलों की तरह, हज के अंदर भी पागलों की तरह, न कमीज है न शलवार है, कफन के दो कपड़े न सर पर टोपी है, न सही जूते हैं, बल्कि इस किस्म के बेकार किस्म के जूते, ऊपर से ऊपर वाली हड्डी आपकी पूरा का पूरा ज़ाहिर हो, न सफाई की इजाज़त है, न कुछ है। अल्लाह के बंदे हज में मेल कुचैल ही होता है, आप जाएंगे मीना में मुज़दलिफ़ा में आराफात में कितनी तकलीफ़ें इंसान को होती हैं, लेकिन शाबाश इनको हुज्जाज को, ये इश्क है मौलवी साहब। खुला से ये निकला कि शहादत का ताल्लुक इंसान के कल्ब से है। शहादत अल्लाह इलाह इल्लल्लाह व अन्ना अल्लाह की वहदानियत का, अल्लाह के माबूद होने का अकीदा रखना, मोहम्मद रसूलुल्लाह की रिसालत का इकरार कर लेना, ये है। बाकी इकामुस सलात और इताउज़ ज़कात, ये मैंने अर्ज़ किया कि शान जलाल से ताल्लुक़ है, और हज और सौम रमज़ान इनका ताल्लुक शान जमाल से। अल्लाह के बंदों कुछ भला पढ़ा नहीं पढ़ा ए जी मसला। अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाला क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लाम अला खम्स, शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। इन हज़रात के यहाँ इस्लाम इन उमूर खम्स से मुरक्कब है, हमारे यहाँ इस्लाम इस्लाम और ईमान मुरक्कब नहीं है। ईमान सिर्फ तस्दीक कल्बी का नाम, चूँकि ये सारे मज़ाहिब में आपको पढ़ा चुका हूँ, तो इसलिए हम कहते हैं कि ईमान असल तो है शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, तस्दीक कल्बी का नाम है ईमान, ईमान तस्दीक कल्बी का नाम है। बाकी ये चीज़ें ये ईमान के थल है, ये समरातुल ईमान है, नमाज है, रोज़े हैं, ज़कात हज है, ये समरातुल ईमान है, या कहो कि ये मुक्तज़ायात ईमान है, ये समरात ईमान है, ये मुक्तज़ायात ईमान है। ईमान इनके लिए मुक्तज़ी है, ये ईमान के मुक्तज़ा है, या ईमान मूजिब है, ये ईमान के मूजब है, या ईमान मुसमिर है, ये ईमान के समरात है। स्तंभ दगा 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 दगा, हाँ मलंगो, ईमान सिर्फ तस्दीक कल्बी का नाम है। मज़ाहिब में आपको छः किस्म, छः मज़ाहिब मैंने आपको बता दिए थे, एक दो तीन साल पुरानी बात है।
समझ रही है कि नहीं, लेकिन हमारे यहाँ ईमान तस्दीक कलवी का नाम, और महल ईमान चूँकि वो दिल ही है, बाकी ये चीज़ें अल्लाह आपको भला करे। ईमान के लिए अज्जा अज्जाए मुकव्विमा नहीं है, अज्जाए मुहस्सिना है, अज्जाए मुजज्जिना है, अज्जाए मुकव्विमा नहीं है, अज्जाए मुहस्सिना और अज्जाए मुजज्जिना है। खूबसूरती इनसे ईमान है। 60 हज किए इसने और 1000 से ज़ायद उम्र किए और हज़ारों ग़ुलाम इसने आज़ाद किए, समझ रही है कि नहीं। इसलिए हर सहाबी की खुशबू अलग है, लेकिन पहले अब्बा जी की हदीस थी, दो हदीसें अब्बा जी की गुजर गई, समझ रही मियाँ कि नहीं है। इन्ना वाला अमल बिनियत भी हज़रत उमर की, और आइए कि नहनो बैनमा नहनो इंद रसूलिल्लाह हदीस जिब्रील, ये भी अल्लाह का भला करिए कि हदीसुल एहसान जिसको कहा जाए वो भी उमर से, अब उसके बेटे की रिवायत आ गई। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लाम वाला खम्स, फरमाते हैं कि इस्लाम की बुनियाद अल्लाह का भला करिए कि पाँच चीज़ों पर, शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अब्दुहु ये सिर्फ खुदा का बंदा होगा, आप होंगे अब्दुहु या इबादुहु इजाफत के साथ, मोमिनों पर इसका इतलाक होगा, और अब्दुल्लहु और इबादुल्लहु और अब्दल्लहु इबादल्लहु, समझे, लम के साथ वो काफिर पर भी इसका इतलाक होता है। अब इजाफत के साथ अगर लम मजकूर होगा तो इसका इतलाक काफिर पर भी होता है, समझे। अब्दुहु मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप भी इबादुल्लाह, या इबादियल्लज़ीन अशरफ़ु अला अनफुसिहिम, इजाफत के साथ तो फिर होगा मोमिन इससे मुराद होंगे, लेकिन अगर अब्दुल्लहु लम जाहिर होगा या इबादुल्लहु या अब्दल्लाह अब्दल्ली या इबादुल्ली लम मजकूर होगा तो इस वक्त इसका इतलाक काफिर पर भी होगा। فإذا جاء وعد الآخرة بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد, عبادا لنا سي اسي كافر مراده, یہ بختل سر الباهلي یہ خنزیر تھا, سمجھ رہی ہے کہ نہیں, تو عباد کا اطلاق اس پر بھی ہوا, عبادا لنا بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. عبده اور عباده, باقی عبده و رسوله کا مسئلہ پہلے آپ کو بتا چکا ہوں. ونبی حریرۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وان ابی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول, ابو حریرہ یہ فرماتے کنت احمل حرتا فی کمی, اپنے یہ کہ اس آستین میں اٹھا کر کے میں لا رہا تھا, اللہ کا بھلا کریے کہ بلی کا بچہ تھا, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہ بلی کو اٹھائے, بلی کے حرہ بلی کو کہتے ہیں, اور اس کی تسخیر حریرہ, سمجھے, تو پھر مجھے کہا کہ ابو حریرہ انت ابو حریرہ, اب ابو حریرہ ہے, سمجھ رہی ہے کہ نہیں. اب اس میں سمجھو کہ ایک عالمیت ہے اور دوسرا اللہ کا بھلا کریے ترکیب ہے, یا کہہ دو کہ اللہ کا بھلا کریے کہ کیا ہے, اب یہ کیا ہے, بہت سی چیزیں علم کی حیثیتوں کی ہوتی ہے. ابا پہلا جز تو یہ کہ ابا ابو ابھی بدلتا رہے گا, لیکن دوسرا یہ کہ رفع میں نصب میں جر میں سب کے اندر اس پر یہ کہ زبر ہی ہوگا, غیر منصرف ہے, تانیث ہے اور علمیت ہے, سمجھے, یا کہہ دو کہ اللہ کا بھلا کریے ترکیب ہے اور علمیت ہے اس کے اندر. ابو حریرہ اس کا عبد الرحمن نام ہے, سمجھ رہی ہے کہ نہیں, عبد الرحمن یہ کہ اللہ کو بلا کریے کہ کیا ہے, عبد شمس, یہ حضرت ابو حریرہ کا 5364 یا 5374 روایتیں آپ نے مروی ہے, 5364 یا 5374 یہ مکثرین روایت میں سے ہے, کثرت سے روایتیں ان کو یاد نہیں ہوتی تھیں. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فرمایا کہ کون ہے جو اپنی چادر کو بچھائیں, تو میں نے اپنی چادر بچھا دی, حضرت نے اس پہ دم کیا اور اس چادر کو میں نے سینے سے لگایا, اس کے بعد کوئی بھی حدیث نبی کی میں بھولا نہیں, سمجھ رہی ہوں کہ نہیں. عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے فرمایا الایمان بضع و سبعون شعبتا, ایمان 70 سے زائد, بضع کا اطلاق 3 سے لے کر کے 9 تک, تو ایمان 70 شاخوں سے زائد اس کی شاخیں, فافضلها افضل الشعب شعبات,
उसके शोबों में सबसे अफजल कौल ला इलाहा इल्लल्लाह है। वह अदना और अदना इमातुल अज़ा, इमामतुल अज़ा का माना इमातुल मूज़ी, इमातुल अज़ा का माना अमाता युमीतु इमातन अहाता युहीतु इहातन, इसका माना हटाने के। इमातुल मूज़ी, मूज़ी चीज़ को रास्ते से हटा देना, अन्य तरीके रास्ते से मूज़ी चीज़ को हटाना। अज़ा मूज़ी के माने हो, मूज़ी केले का छलका है, छिलका है। मूज़ी अल्लाह का बना करिए कि कांटे हैं रास्ते पर, कांटे गुजरने वालों को लगेंगे, आपने कांटा वहाँ से हटा दिया, या आपने वहाँ से केले का छिलका कि इस पर कोई कल्टी हो जाएगा, गिर जाएगा, ये सारे के सारे, या कोई गंद है उसको हटा दिया अपने रास्ते से, अच्छी बात है। तो अफजल हुआ उन शोबों में से सबसे अफजल कौल ला इलाहा इल्लल्लाह। मौलाना यहाँ समझो, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الايمان بضع وسبعون شعبه, يا 70 سے زائد شاخیں ایمان کی۔ دوسری حدیث ہے الايمان بضع وستون شعبه, 60 سے کچھ زائد۔ یہ روایت 70 سے زائد, دوسری روایت کیا ہے الايمان بضع وستون شعبه, اور بضع میں نے عرض کیا کہ 3 سے لے کر کے 9 تک۔ آپ کو میری بات سمجھ آگئی نہیں؟ اب مسئلہ ہے مولانا, یہ فرق کیوں ہے कि कहीं 60 से ज़्यादा और कहीं 70 से ज़्यादा? तो आप ये कह दें कि हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तालिब इल्म था, और पहले तालिब इल्म को उस्ताद ने अर्रहमान अल्लम अल कुरान, अल्लाह उस्ताद है नबी का, नबी का उस्ताद जिब्रील नहीं होता। जिब्रील की हैसियत ऐसी होती है जैसे ये लाउड स्पीकर मेरे और आपके दरमियान में, आपका उस्ताद ये लाउड स्पीकर नहीं, आपका उस्ताद मैं हूँ। जिब्रील दरमियान, ये लाउड स्पीकर दरमियान में वास्ता है, जिब्रील वास्ता होता था, नबी का उस्ताद बराह रास्त अल्लाह है। आपको कुछ बड़ा पढ़ा नहीं पढ़ा ये जनदा पुत्र? तो आप ये कह दें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालिब इल्म थे, पहले अल्लाह ने 60 दी आपको, फिर उसके बाद ये कि पहली रिवायत वो पहले की है, और फिर 70 से ज़ायद अल्लाह ने आपको दे दिए। तो तलबा का इल्म तो इजाफा होता रहता, उला में अलग है, सानी में अलग है, सालिस में अलग है, और नबी पाक पूरी ज़िंदगी तालिब इल्म रहे। आप कहते हैं कि इजरब जैदन, इसका मतलब होता कि अतलब मिन का ज़रब जैदन, इसलिए कि इंशा तलब पर दलालत करता है। इजरब जैदन, भाई जैद ने मुझे तकलीफ दी है यार, उसको मारो, इजरब जैदन। इसका मतलब होता है कि मुतकल्लिम कह रहा है अतलब मिन का ज़रब जैदन, ज़रब जैद की मुतालबा आपसे कर रहा हूँ, मैं तालिब हूँ और ज़रब ज़रब मेरी मतलूब है। और इंसान जब अपने मतलूब को हासिल करता है तो फिर यह है कि अपने सफ़र को मौकूफ़ करता है। लेकिन मैं मोहम्मद हमेशा मौत तक झोली फैला करके आपसे कहता हूँ रब्बी ज़िदनी इल्मा, या रब्बी अतलबु मिनका ज़ियादत फ़िल इल्म, मैं ज़ायद इल्म चाह रहा हूँ, और दे दो, और दे दो, और दे दो। तो अतलबु तो तालिब होता है, तो मोहम्मद रसूल पूरी ज़िंदगी तालिब, जो तालिब होते हैं वही उलमा होते, जो उलमा होते वो तालिब भी होने के भी काबिल नहीं है। किसको समझ में आ गया? ये जी, अपने आप को कामिल समझना कि मैं मुकम्मल हो गया। कामिल कोई भी नहीं है दुनिया के अंदर, ना तमाम और ना बका हर नेमतस तमतस, हर सू की ख्वानी तमतस, ना तमाम और ना मुकम्मल है पूरी दुनिया, सिर्फ एक तमत मुकम्मल है। तमत को अव्वल से पढ़ो भी तमत है, आखिर से पढ़ो भी मलंगो। मंजूर को अव्वल से पढ़ो तो मंजूर है, पीछे से पढ़ो तो मंजूर नहीं होगा। तमत को अव्वल से पढ़ो भी तमत है, आखिर से भी तम्मत है। ये सिर्फ अल्लाह है कि वह तम्मत कलिमत रब्बी का सिद्क व अदला, बाकी किसी के लिए तम्मत नहीं है, बाकी सब के सब नाकिस है। समझ रही हूँ कि नहीं? किशमिश कितना कामिल और मुकम्मल है, मीठी चीज़ है, लेकिन उसके दुबर में भी एक डंडा सा है, उसके दुबर में एक तिनका है। इस दुनिया के अंदर कोई मुकम्मल नहीं है। आपको मसले समझ आगे नहीं आगे? ये जी, तो हम अपने आप को कामिल और मुकम्मल समझते। कुर्बान जाओ मेरे माँ बाप, कुर्बान जाए अंबिया पर। कुछ तो पहले आपको अल्लाह ने बताया था कि 60 से ज़ायद, फिर उसके बाद यह कि 70। एक दूसरा मसला ये है कि बाज़ हज़रात, बाज़ मुहद्दिसीन रुवात, दो दो चीज़ों को एक, उनको जोड़ करके उनकी मुनासबत की वजह से दो को एक कह देते हैं, और बाज़ दो को अलग अलग दो शुमार करते हैं। तो जिन्होंने जोड़ा है दो दो को, तीन तीन को किसी मुनासबत की वजह से, उन्होंने 60 बता दिया, और जिन्होंने अलग अलग शुमार किया बस जो 70 बता दिए। तीसरा मसला यह है, 60 वाली अदद अदद अकल है, और 70 वाली अदद अदद अक्सर है,
और आप इंशाल्लाह कायदे पढ़ेंगे कि अदद अकल से अदद अक्सर की नफ़ी नहीं होती। मसलन आप हदीस में पढ़ेंगे अशरु मिन फितरतिल अनबिया, 10 चीज़ें अनबिया की फितरत है, अनबिया की सुन्नत है। बस रिवायत में आता है खमसु मिन अल फितरत, 5 चीज़ें हैं, मजमजा है, इस्तिंशाक है, और अल्लाह का और मिसवाक है, मूँछों को साफ करना है, समझ में है कि नहीं। तो ये बस 10 बताते हैं और बस अलग 5 बताते हैं, तो हम यही जवाब देते हैं कि 5 अदद अकल है और 10 अदद अक्सर है। अगर कहीं अदद अकल कलील का इतलाक हो उससे अक्सर की नफ़ी नहीं होती, समझ दें। अरे 3 बातें होंगी। चौथा मसला ये कि 60 और 70 के आदाद, ये अदद मुराद नहीं होता बल्कि इससे मुराद कसरत है। मुतकल्लिम अलैहिस्सलाम का मकसद कसरत है कि ईमान के शोबे कसीर से कसीर है। कहीं अदद का जिक्र होता है लेकिन मुराद उसे अदद नहीं होता, कसरत होती। जैसे फरमाया इस्तग़फिर लकुम औला तस्तग़फिर लहुम इन तस्तग़फिर लहुम 70 मरतन, अगर अब्दुल्ला बिन उबज के लिए 70 मरतबा आप इस्तग़फार करेंगे तब भी मग़फ़िरत नहीं होगी। तो अगर कोई कह दे कि नहीं हम तो 80 मरतबा करेंगे, हम तो 90 मरतबा करेंगे, हम 1000 मरतबा, तो क्या मग़फ़िरत हो जाएगी? तो असल मकसद 70 की अदद से मुराद क्या है? कसरत है, कि जितने कसरत से आप उसके लिए इस्तग़फार करो उसकी मग़फ़िरत नहीं होगी। तो एक तो हो गया अल्लाह का भला करिए कि क्या है, पहले आपको 60 का इल्म दिया गया था फिर 70 का हो गया। दूसरा मसला है 60 अदद अकल है, 70 अदद अक्सर है। तीसरा मसला है कि बाद लोगों ने 2-2, 3-3 को किसी मुनासबत की वजह से जोड़ करके एक शुमार कर दिया, बाद ने 2 को 2 मुस्तकिल शुमार कर दिया, इस एतबार से 70 बता दिया। जिन्होंने तदाखुल किया तो उन्होंने कम बताया। जैसे कि हमारे कवायद फ़िक़्ह हनफी के कवायद जिन्होंने जमा किया वो 400 अल्लाह को 40 से भी ज़ायद है, 440 से। लेकिन मिस्र के एक आलिम ने इन 440 कवायद को 16 कवायद के अंदर बंद किया, समझ रही हूँ। ये 440 कवायद को किस में बंद किया? 16 में अल्लाह को वाला करिए कि बंद किया। तो इस तरह भी तो होता है, जोड़ा जाता, समझे। और चौथा जवाब मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मकसूद इससे क्या मालूम हो, मकसूद इससे अल्लाह को कसरत ही। फ़अफ़ज़ल वक़ौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, अफ़ज़ल ला इलाहा इल्लल्लाह, व अदना इमातुल अज़ा अनि तरीक, और अदना वो मुझी चीज़ को रास्ते से हटाना। वल हया शोबतु मिनल ईमान, ये इसको कहते हैं तख़सीस बाद तामीम। ये 70 के अंदर हया खुद ब खुद दाखिल है, लेकिन हया को अलग कर दिया उसकी अहमियत को बताने के लिए। जैसे देखो हाफिज़ु अलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता, नमाज़ों की पाबंदी करो। तो क्या असर की नमाज पाबंदी नमाज नहीं है? वो भी नमाज है। अलस्सलावात अस्सलावात में वो भी दाखिल है, लेकिन उसकी अहमियत को जाहिर करने के लिए फरमाए वस्सलातिल वुस्ता, अलग उसको जिक्र। या आपने सुना होगा शरह तहज़ीब की एक इबारत और बताता हूँ, वो क्या है? फरमाए कि यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात, अल्लाह ताला ईमान वालों को और वो लोग की जिनको इल्म मिला है उनके दरजात को बुलंद करता है अल्लाह। तो क्या अल्लज़ीना ऊतुल इल्म उलमा है? क्या अल्लज़ीना आमनू के अंदर ये दाखिल हैं? उलमा बेईमान होते हैं, वो भी तो ईमानदार होते हैं। अल्लज़ीना आमनू में दाखिल है, लेकिन उनको अलग जिक्र करके अल्लज़ीना ऊतुल इल्म कहा उनकी अहमियत को जाहिर करने के लिए, समझता है। ये हया जो है ना ये 70 के अंदर दाखिल है, लेकिन इसको अलग जिक्र कर दिया। अब समझो हया की अल्लाह हया की तारीफ ये अलहया इनकबाज़ नफ़्स अनिल कबी व तरकहू लिज़ालिका। हया कहते हैं इनकबाज़ नफ़्स, नफ्स आमादा ना वो इनकार कर दें अनिल कबी कभी से। इनकबाज़ नफ़्स अनिल कबी, कभी फेल से नफ्स इंसानी इनकार करें। व तरक लिजालिक, इसी बुनियाद पर यह कि उसको छोड़ दे। यहाँ खड़े होकर के क्लास के अंदर पेशाब करना और पाखाना करना ये कभी चीज़ है, और आपकी हया इससे हया आपकी आमादा नहीं है, इसके लिए तैयार नहीं है कि आप सबके सामने पाखाना करें। ये हया है आपको इससे रोकने वाले। और बेहया बाश हर चिख्वाही बकुन, और अगर आदमी जब बेहया बनता है जो कुछ उसको चाहिए कर लेता, समझते हैं। खुला से ये निकला इनकबाज़ नफ्स अनिल कभी है, फेले कभी के करने से नफ्स उखता जाए और नफ्स सुखड़ जाए, आमादा ना हो कभी फेल को करने। व तर्क हो लिजालिक, और इसी बुनियाद पर उसको तर्क कर दे, ये हया है।
कभी चीज़ के करने पर आमादा ना हो। अब ये कभी जो है ना तीन किस्म की कभी है, ये कभी है शरई, कभी है उर्फी, कभी है अकली। बस चीज़ें शरअन कभी होती है, इंसान उनसे करता नहीं है, नफ्स उससे इनकार करता है। जब कभी ये शरई से आप बाज आ जाएंगे तो आपकी हया जो होगी हया शरई होगी, और अगर कभी ये अकली है उसका इरतिकाब आप नहीं करते, आप उसके लिए आमादा नहीं है, तो आपकी हया जो होगी हया अकली होगी। और अगर कभी उर्फी है, उर्फी तौर पर वो चीज़ कभी है नापसंदीदा है, उससे आप इनकार करके बाज आते हैं, तो फिर ये कि आपकी हया हया उर्फी होगी। अकलन अगर कोई चीज़ कभी है, आप उसके लिए आमादा नहीं है, हया कर रहे हैं उसके करने से, ये आपकी हया हया अकली होगी। उर्फन अगर कोई चीज़ कभी है, उसके करने के लिए आप तैयार नहीं है, उससे बाज आ जाए, यह हया उर्फी होगी। और शरअन एक चीज़ नापसंदीदा और कभी है, उसके लिए आप आमादा नहीं है, उससे बाज आ जाते, यह आपकी हया हया शरी होगी। खुला से ये निकला कि हया की तीन किस्में होगी, हया शरी, अकली और उर्फी। और हया का माना मैंने आपसे अर्ज कर दिया, इनकबाज़ उन्नफ़ से अनिल कभी व तरकहू लिज़ालिका, कभी चीज़ को करने से इनकार कर लेना और सिकुड़ जाना नफ्स का, नफ्स आमादा ना हो उसके लिए, व तरकहू लिज़ालिका, इसी कबाहत की बुनियाद पर यह कि नफ्स उससे बाजी हो और इनकार करे बाज आ जाए। अरे तुसी इतने हो या किसी और इलाके बिचो रहीम, ये सुबह को हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, जो मैंने अर्ज़ किया कि 60 हज किए, 1000 से ज़ायद इसने उम्र किए, ग़ुलाम भी आज़ाद किए, इनकी रिवायतों की तादाद जो है ना वो अल्लाह पर 1630 है। रिवायतें जो इनसे कुतुबे हदीस के अंदर जो रिवायतें इनसे मरवी है 1603 से इनसे रिवायतें हैं। वान अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस, ये अल्लाह का भला करे अपने वालिद से सिर्फ 11-12 साल छोटे हैं। इसका मतलब ये है कि वालिद साहब ने 11 साल की उम्र में शादी की होगी, तो 11 साल में भी आदमी बालिग हो जाता, समझ रिमिया कि नहीं, तो इसलिए ये वालिद साहब से 12 साल उम्र में ज़्यादा, वालिद साहब से इसने वालिद से पहले ही अल्लाह का भला करे क्या कि इस्लाम कबूल किया है। और ये फातह मक्का, फातह मिस्र, फातह ताइफ, फातह ताइफ, फातह मिस्र के नाम से मशहूर है, और सबसे ज़्यादा अहादीस इनके पास थी, सहीफ़ा तो अब्दुल्ला बाकायद है, लेकिन इनकी हदीसें खो गई। अब 700 हदीसें इनसे कुतुब सिहा के अंदर हैं। इसने सहीफ़ा तैयार किया होता रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से, जो इरशादात जिनका ये कि ज़ुहूर होता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से जो इरशादात ज़ाहिर होते थे उनको ये लिखा करता था। इसलिए हज़रत अबू हुरैरा का बयान ये है कि मुझसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा बाकी किसी ने हदीसें नहीं ली, अलबत्ता अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस ने ली है। और मैंने अर्ज़ किया कि अब 700 रिवायतें इसकी मिल जाती है, और किताबें इनकी यह कि खो गई, और यह कि वो मक्तूबात मिली नहीं। वान अब्दुल्लाह इब्न अम्र क़ाल क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल-मुस्लिमु, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल-मुस्लिमु मन सलिम अल-मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि, मुसलमान वो है कि मुसलमान उसकी ज़बान से और उसके हाथ से महफूज रहें। वल-मुहाजिर, और मुहाजिर हकीकी मन वो शख्स है कि हजरा, जो तर्क कर दे माँ उन गुनाहों को कि नहल्लाहु अन्हु, जिनसे अल्लाह ने मना किया। आदा लफ्ज़ुल बुखारी, ये बुखारी के अल्फाज मैंने नकल करके आपको बता दें। वली मुस्लिम ने, और मुस्लिम के अल्फाज ये है कि काला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन रजुल नहीं कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर फरमाते हैं, इन रजुल सअल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी ने हजरत से पूछा, अय्युल मुस्लिमीन खैरुन, मुसलमानों में सबसे बेहतर कौन है, काल मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, तो सीते हो या किसी और इलाके में। अब मसला ये है कि चूँकि बस हमारी किताबुल ईमान की चल रही है, और किताबुल ईमान यहाँ ईमान का कोई जिक्र नहीं है, यहाँ इस्लाम का जिक्र है, तो मुहद्दिसीन के यहाँ ईमान और इस्लाम एक है। फसबूत अहदम सबूतुल आखर, एक का सबूत, इसलिए अलमुस्लिम मन सलिम अलमुस्लिमून, मुसलमान का, मुस्लिम का माखद इश्तिकाक इस्लाम है, तो ये किताबुल ईमान भी है, किताबुल इस्लाम भी है, इस्लाम और ईमान वाहिदुन इंदहुम, उनके यहाँ एक है, तो इसका सबूत हो गया। इस एतबार से ये हदीस जुड़ेगी इसके साथ, और इससे पहले रिवायत जो गुजर गई है कि बुनियल इस्लाम हो वो भी ईमान ही है, समझ रही हूँ कि नहीं। अरे बाकी उसके अलावा बाकी रिवायतों में अल ईमान बेजुन, ईमान का जिक्र है, और किताबुल ईमान ही चल रही है। तुसी इतने हो या किसी और इलाके बिचो, इतने तुसी हूँ जड़ा ना, तुसी ये गल समझो,
المسلم من سلم المسلمون, مسلمان وہ ہے کہ مسلمان اس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے محفوظ رکھیں. آیا سمجھ میں؟ تو اگر کسی کے ہاتھ سے کسی کے, جیسے کہ موری منظور کی زبان سے کوئی محفوظ ہی نہیں, سمجھے, ناظم تعلیم کہتے ہاتھ سے کوئی محفوظ نہیں, آیا سمجھے, تو یہ مسلمان ہے؟ مسلمان ہوئے کیونکہ زبان سے اور ہاتھ سے لوگ محفوظ ہو جائیں, تو منظور کی زبان سے تو کوئی محفوظ نہیں, آیا سمجھ میں, اور ناظم صاحب کے ہاتھ سے کوئی محفوظ نہیں. حدیث میں نے بتائی آگے, آپ فتویٰ لگائیں خوب لگائیں, مسئلہ ہے سمجھ میں. تو اس لیے علماء ناظم صاحب کو بچانے کے لیے اور مولوی منظور کو بچانے کے لیے کہتے ہیں المسلموں میں مسلم کامل مراد ہے. کامل مسلمان وہ ہے کہ زبان کسی کو گالی نہ دے اور یہ کہ کسی کو ہاتھ سے اپنی اذیت اور تکلیف نہ پہنچائے, کامل مسلمان. لہذا یہ لوگ کامل مسلمان نہیں, لنگڑے لوڑے مسلمان ہیں. آیا مسلم, پھر بھی اسلام بچ گیا, بولو, پھر بھی ایمان بچ گیا, اسلام اور ایمان ہے کہ پھر بھی بچ گیا. آپ کو مسئلہ سمجھ آئے؟ علامہ نور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مسلم کامل کی شرط لگانے کی ضرورت نہیں, کہ المسلم معرف باللام سے مسلم کامل مراد ہے, اور جو گالی دے گا, جو کسی کو مارے گا, جس کے حق کو غصب کرے گا ہاتھ سے, تو وہ مسلمان تو ہے لیکن مسلم کامل نہیں ہے. شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ مسلم کامل کی شرط لگانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ یہ کہیں کہ جس کے اندر یہ چیزیں نہیں وہ مسلم ہی نہیں ہے. ہم ڈرانے کے لیے اس طرح کریں گے تو پھر لوگ اپنے زبانوں پر کنٹرول کریں گے اور اپنے ہاتھوں پر کنٹرول کریں گے, کس کو سمجھ میں آ گئی. اس لیے وہ کہتے ہیں عرفی طور پر, گویا کہ عرفی طور پر مسلمان, عرفی طور پر مسلمان کہلانے کے حقدار وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے لوگ محفوظ ہو جائیں, تو عرفی طور پر کہ وہ مسلم ہی نہیں ہے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ ہو گیا مولانا؟ دوسرا مسئلہ یہ کہ المسلم من سلم المسلمون, مسلمین چونکہ اصل ہے, ورنہ مسلمات کا حکم بھی یہی کہ آپ کے ہاتھ سے مسلمان بھی محفوظ رہیں زبان سے اور مسلمات بھی محفوظ رہیں. بولو, مسلمات سمجھ میں نہیں آ رہا, تو مدرسۃ البنات بنا لو, خود بخود مسلمات سمجھ میں آ جائے. سمجھے, مسلمین کا جب ذکر کر دیا تو المسلم من سلم المسلمون والمسلمات من لسانی و یدی, لہٰذا مسلمات عورت وہ غریب وہ بھی محفوظ ہے. یعنی کہ آپ کے حدیث میں آیا کہ مسلمانوں کو تکلیف نہ ہو, میں تو مسلمہ کو تکلیف دے رہا ہوں, اس کو گالی دے رہا ہوں, اس کے حق کو چھین رہا ہوں, تو مسلمین اور مسلمات کو تکلیف نہ دو, باقی ہندوؤں کو مارو, یہودیوں کو مارو, کافروں کو مارو, نہیں, اس کی بھی اجازت ہے. اس لیے دوسری روایت میں المسلم من سلم الناس من سلم الناس بوائقہ, یا المومن من امین الناس بوائقہ, مومن اور مسلم وہ ہے لوگ, من امین الناس لوگ محفوظ ہوں, امن میں ہوں, بوائقہ اس کی اذیتوں سے, اس کی ہلاکتوں کے ان سے, لہذا تمام انسانیت کے لیے یہی ہے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ الحدیث یفسر بعضہ بعضاً, حدیث بعض بعض کی تفسیر کرتی ہے, تو دوسری حدیث نے اس کی وضاحت کر دی. اللہ کے بندوں کچھ پر پڑھا, پھر مل لسان ہی, لسان کو اس لیے مقدم کر دیا, زبان ایک ایسی چیز ہے نہ زندہ کو چھوڑتی ہے نہ مردے کو. ہاتھ سے تو آپ تھپڑ ماریں گے یا ہاتھ سے چھینیں گے کس کا حق, وہ تو زندہ کا, لیکن زبان تو ایسے مردوں کو بھی معاف نہ کرے, اس لیے زبان کو مقدم کر دی, مل لسان ہی زبان کو. اس کے مولانا المسلم من سلم المسلمون والمسلمات, مسلمات بھی اس میں داخل ہے. پھر مسلمان نہیں بلکہ اللہ کو بلا کرے پوری انسانیت. المومن من امین الناس بوائقہ, مومن وہ ہے کہ پوری انسانیت اس کی اذیتوں سے اور اس کے اللہ کو بھلا کریے کہ تکلیفوں سے لوگ امن میں ہو, آیا سمجھے. لہذا ذمیوں کے لیے بھی یہی احکام ہے. ہمارے ملک میں جو ہندو رہ رہے, عیسائی جو رہ رہے, ان کے لیے بھی یہی کہ ہم اپنی زبان سے اور اپنے ہاتھ سے ان کو تکلیف نہیں دیں گے. کچھ پہلے پڑھ گئے مولانا, ان کے لیے. باقی حالت جنگ تو ایک الگ چیز ہے, جہاد کا سلسلہ شروع ہو جائے. من لسانی, لسان کو اس وجہ سے کہا, وہ یدی ہی, اور ید سے مراد مولانا انسان کے ظاہری اعضاء و جوارے, اطلاق الخاص و ارادت اللہ. اب یہ کہ آپ ید نہیں, ایک آدمی کو کس کر کے آپ دوبر پہ شاٹ مارتے, پاؤں مارتے, آپ کہتے ہیں میں نے ید سے نہیں مارا, میں نے رجل سے مارا, سمجھے. تو اس لیے وہ بھی اس میں داخل, ید بھی داخل. لیکن عام طور پر بدکاریاں یا نیکی وہ ہاتھ سے ہوتے ہیں, تو اس لیے قرآن انسان کے اعمال کا تذکرہ ہاتھ سے کرتا ہے, سمجھے. وما صابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم
समझते हैं। ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ايدي يد आ गए। आपको कुछ मैंने पढ़ा नहीं पढ़ा, लेकिन मुराद बहरहाल ये है कि अगर आप किसी अजनबी को देखकर आंख मारते हैं वो भी इसमें दाखिल है। आप किसी अजनबी को यहाँ से गुजर रही खुशबू लगाई और आप करीब करीब में कर समझते हैं, आपका नाक गुनाहगार है समझे। वो आपस में बातें कर रही चूंकि चनाची कर रही है और आप कान लगा रहे वो भी इसमें दाखिल, आप तकलीफ दे रहे होंगे। कुछ वाला पड़ गया नहीं जी। قال ان رجلا سال النبي اي المسلم خير قال من سلم المسلم من لسانه ويده وانا انس رضي الله عنه والد کا نام مالک انس بن مالک حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جیسے مدینہ تشریف لائے تو آپ نے فرمایا کہ کوئی زیرک سمجھدار کوئی خادم مجھے مل جائے تو حضرت انس کی والدہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ آپ کے خادم ہیں تو حضرت انس نے 10 سال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی اس سے بھی زیادہ نبی نے ان کے لیے دعا کی کہ اللہم اکثر مالہ و ولدہ اے اللہ ان کے مال اور اولاد کو بڑھا دے چنانچہ ان کی 100 تک اولاد تھی 99 سال اس نے عمر پائی 100 سے زائد اس کی اولاد تھی اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں 80 اولاد 80 اولاد میں سے 78 بیٹے تھے صرف 2 بیٹیاں تھیں اللہ بھنا سندھی کہتے ہیں اللہ بھنا سمجھے اللہ بھنا 78 بیٹے اور 2 بیٹی سمجھ رہی ہیں کہ نہیں اے جی 1286 روایتیں اس سے مروی ہے 1286 روایتیں عبداللہ بن عمرو بن العاص کی میں نے عرض کیا کہ 700 سمجھے اور حضرت عبداللہ بن عمر کی 1630 1286 روایتیں اس سے تسی دیو یا کسی اور علاقے بچو اتھے منڈیا تسی اتھے رہو وانا نسی رضی اللہ قال قال رسول اللہ یمن احدکم حتی اکون احب الی والدی ولدی والناس اجمعین تم میں سے کوئی کامل مومن نہیں بن سکتا یہاں تک کہ میں محمد اس کو زیادہ محبوب بن جاؤں ان کے والد کے مقابلے میں اولاد کے مقابلے میں پوری انسانیت سے زیادہ میں اس کو محبوب ہو جاؤں۔ خلاصہ یہ نکلا کہ محبت کے اندر مجھے محمد کو افضل بنائیں گے باقی کائنات کو مفضول بنائیں گے پھر ایمان مکمل ہوگا ورنہ نہیں ہوگا سمجھے۔ میں احب ہوں مفضل اور والد صاحب مفضل علیہ، میں مفضل آپ کی والدہ مفضل علیہ، میں مفضل آپ کی اولاد مفضل علیہ، مفضل علیہ سمجھتے ہیں مفضل، یہ اس میں تو یہ تو نمیر والوں کی بات ہے سمجھے۔ محبت میں تمام چیزوں میں مجھے احب رکھیں گے، بعد از خدا تو ہی کس سے مختصر، بس بات ختم ہوگی، خدا کے بعد آپ کا نمبر۔ پھر یہ ہے کہ محبت کی بنیاد جو ہوتی ہے مولانا 4 چیزیں، جمال کمال نوال، بولو جمال کمال نوال، قرب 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 قریب ہونا، رشتہ قرب، جمال کمال نوال قرب۔ جہاں تک مسئلہ جمال کا تو میرے بابا نے بہت زبردست بات کی، بابا چلاسی نے، بابا چلاسی نے کمال کیا۔ کیا کہتا ہے؟ ضیاء صاف ممتاز توئیں بساس کی کردر خدا آخر الانبیاء۔ اے محمد آپ کی تعریف کے لیے اتنی سی بات کافی ہے، میں غریب مولا کیا تعریف کر سکتا ہوں، صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ نبوت بھی آپ پہ ختم ہے، حسن و جمال بھی آپ پہ ختم ہے۔ اللہ بڑا بابا نے کمال کر دیا۔ ضیاء صاف ممتاز توئیں بساس کی کردہ خدا آخر الانبیاء، چشد گرن آخر شمار ترائی یقین شقیان پنجاب ما۔ اس سے کیا فرق پڑے گا اگر پنجاب کا کوئی خنزیر آپ کو آخری نبی نہ مانے، وہ اپنے آپ کو نبی کہیں۔ یہ غلام قادیانی پنجاب کا تھا، ہندوستان کے پنجاب کا، ایک پنجاب یہاں ہے، دونوں پنجاب فتنوں کے گڑھ ہیں۔ ہندوستان والے پنجاب میں بھی فتنے اور یہ بھی
पाकिस्तान वाले पंजाबी फितना, फितरों की जगह है, समझे। ये समाम होता, ये हयात अनबिया, ये तवस्सुल, ये मुर्दे सुनते हैं नहीं, ये सारे फितने पंजाब में, बलूचिस्तान में नहीं। ये आपके एक दो मौलवी जो है ना, आप समझ गए ना, ये बलूचिस्तान में आए, कोयटे में आए। तो हमारे बलोच मौलवी ने कहा कि निकल जा यहाँ से, निकल जा, फितने पंजाब में फैलाते रहो। हम लोग यहाँ जमीयत वाले हैं, यहाँ कम अज़ कम हमारे उलमा की एक हैत है, एक तशख़ुस है, उलमा की एक ताकत है। तुम उसको पंजाब की तरफ पारा पारा करना चाहते हो या नहीं है? यहाँ उलमा मुत्तहिद है, मुर्दे सुनते नहीं सुनते, ये बातें यहाँ नहीं है। तुमने अगर ऐसी बात की ना तो तुम्हें हम सिखाएंगे, निकल, गेट आउट, समझता। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ नहीं है, बलूचिस्तान के अंदर ये फितने नहीं है, ये कम है किसी हद तक ये फितने, ईरान के अंदर भी नहीं है। हमारे हज़रत शेखुल इस्लाम ने एक मौलवी, बड़ा मौलवी है, कि मुर्दे सुनते हैं नहीं सुनते, कराची के किसी जामिए का फाजिल है, समझे। उसने ये बात की, शेखुल इस्लाम ने फरमाया, सुना है हमारे लिए तो राफिजियों ने हमें परेशान किया हुआ, जो साहबा के दुश्मन है उन्होंने परेशान किया, और तू अलग एक फितना शुरू करता है। इसके बाद अगर मैंने तेरी बात सुनी, तेरा बिस्तर उठा करके समंदर में फेंकूँगा, फिर देखेगा तुझे पता चलेगा कि अब्दुल हमीद कौन है। खामोश सड़े। अल्हम्दुलिल्लाह ईरान भी इन चीज़ों से, सुन्नी उलमा से पाक है। हुस्न जमाल भी आप पे ख़त्म, नबूवत भी आप पे ख़त्म, समझदा। और दूसरा है कमाल, कमाल, कमालत आप में क्या है? 1,25,00,000 अंबिया की कमालत अल्लाह ने आपकी शख्सियत में जमा की है। उल्लम तो इल्म अल अव्वलीन वल आखिरीन, अव्वलीन और आखिरीन के साले उरूम मुझे अल्लाह ने दिए। नवाल, तीसरा नवाल अता, सखावत, इल्म भी आपने बांट लिए। इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युती, अल्लाह देता है मैं मोहम्मद तकसीम करता हूँ। इल्म भी मैंने तकसीम किया, माल भी मोहम्मद ने तकसीम किया। जैसे ये जो हवाएं, जो आज़ाद हवाएं होती हैं ना, ऑक्सीजन, इस ऑक्सीजन की ज़रूरत दरख्तों को भी है, जानवरों को भी है, इंसानों को। बग़ैर ऑक्सीजन के इंसान ख़त्म हो जाता है। तो फरमाते ये आज़ाद हवाएँ इतनी सखी नहीं है जितने मोहम्मद की सखावत होती थी। ये बुखारी शरीफ में आप पढ़ेंगे, बुखारी में, बुखारी में, कान अजवद बिल खैर मिन रीहिल मुरसलतें, आज़ाद हवाओं से जो छोड़ी हुई हवाएँ उनसे भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत ज़्यादा। जमाल, कमाल, नवाल, और तीसरा है, चौथा है कुर्ब। अम्मी को कुर्ब हासिल है आपसे, वो एक अलग है, अब्बा को अलग है। अम्मा के हुकूक ज़्यादा है लेकिन झगड़ा लगे, अब्बा कहते कि इधर रिश्ता करो, अम्मी कहती कि नहीं इधर नहीं करो, इससे रिश्ता करो। किसकी बात मानेंगे? अब्बा की बात मानेंगे, अम्मी की नहीं मानेंगे। अगरचे जन्नत अम्मा के कदमों के नीचे है, लेकिन औरतें चूँकि नाकिसातुल अक़ल व दीन होती, अक़ल की उनकी यहाँ कमी होती, तो इसलिए अब्बा कहते इससे शादी करो, अम्मी कहती कि इससे करो। तो आप अब्बा की बात मानेंगे, चूँकि वह नाकिसातुल अक़ल नहीं होते, वह कामिलुल अक़ल होते, औरतें नाकिसातुल अक़ल होती, समझे। अब्बा को भी कुर्ब हासिल है, वो भी मेरा करीबी है, मेरी अम्मी भी, उनका भी कुर्ब मुझे हासिल है, बड़े भाई का भी कुर्ब हासिल है, वो कुर्ब है, और बहनों का भी है, कुर्ब है। लेकिन अब्बा अगर मुझे ये कह दे, बावजूद इसका उसका कुर्ब है, अब्बा मुझे कह दे कि तीसरी मंजिल से छलांग लगाओ नीचे हराम है, मैं उसकी बात नहीं मानूंगा। ठीक है, उसकी इताअत है, लेकिन जायज़ उमूर में, ये तो नाजायज़ है, हराम है। लेकिन फ़र्ज़ कर लो मसला समझाने के लिए, अगर नबी कह दे कि आप पहाड़ से अपने आप को गिराओ, तो वाजिब होगा कि आप अपने आप को गिराएं। किसको समझ में आ गया? मालूम ही हो गया कि अब्बा का कुर्ब, मोहम्मद रसूलुल्लाह का कुर्ब अब्बा से भी बढ़ करके, वालिदैन से भी बढ़ करके। मोहब्बत के असबाब यही होते हैं, क्या मोहब्बत के असबाब क्या हैं? जमाल, कमाल, नवाल, कुर्ब, और ये चारों असबाब मोहम्मद में मौजूद है। मोहम्मद तुई दिल बरो दिल रुबा, मोहम्मद तुई दिल बरो दिल रुबा, बिबिन उसनो खुद गिरो आईनरा। ए मोहम्मद, जरा शीशा हाथ में ले लो, अपने हुस्न जमाल को तो देखो, आपको अंदाज़ा नहीं है कि आप कितने हसीन हैं। हमें तड़पा करके आपने छोड़ दिया, हम तड़प रहे। मोहम्मद तू कैसे दिल रुबा, दिलबर, और कैसा दिल रुबा है, खुदा के लिए आईना लेकर के ज़रा अपने जमाल को देखो।
कि वल्लाहु चूं खुद नबी ने कसे कि वल्लाहु चूं खुद नबी ने कसे दरी जुमला खुबान कुर्बे खुदा। अल्लाह की कसम सवा लाख अनबिया में पूरी कायनात में जब आप गौर करेंगे मोहम्मद तेरे जैसा कोई पैदा नहीं हुआ है। समझता है कि वल्लाहु चूं खुद नबी ने कसे दरी जुमला खुबान कुर्बे खुदा, अल्लाह के जितने मुकर्रबीन हैं उनमें तेरे जैसा सोहना मोहम्मद नहीं मिलेगा। अरे मोहम्मद के असबाब नबी में मौजूद है तो इसलिए मोहम्मद सबका महबूब है। समझता है असबाब मोहम्मद। अब मैं कालू खान हूँ तो मुझे आप क्यों मोहब्बत करेंगे? कौन से असबाब है? ना इल्म है, ना अमल है, कुछ भी नहीं है। समझ रही है कि नहीं? कुछ बोले पढ़ गया पढ़ा, उसके बाद समझ लेना। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि, महबूबियत कि मैं महबूब बन जाऊँ, मोहब्बत करें मुझसे वालिदैन से ज़्यादा, औलाद से भी ज़्यादा। औलाद से मोहब्बत होती है लेकिन एहतराम वाली मोहब्बत नहीं है। बच्चे के साथ मजाक होते हैं ये चीज़ें, वालिद के साथ जो मोहब्बत होती है अजमत और एहतराम वाले, इसलिए अहब इले मिम वालिदी, वालिद को मुकदम कर दी, वालिद को मुकदम। वालिद महबूब होता है लेकिन माल एहतराम उसके एहतराम। बच्चे के साथ तो कोई मसला नहीं, अब तो सीते हो या किसी और इलाके। उसके बाद समझो मोहब्बत की दो सूरतें, एक मोहब्बत अकली है और एक मोहब्बत तबी है। मोहब्बत अकली और मोहब्बत तबी, आपको आसान तरीका बता दूं, मोहब्बत तबी गैर इख्तियारी होती है, मोहब्बत अकली इख्तियारी होती है। मोहब्बत तबी जैसे कि बच्चों से, वालिदैन से, अजीज व अकारिब से जो मोहब्बत है वो मोहब्बत तबी है, गैर इख्तियारी। बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं अपने औलादुना अकबादुना, हमारी औलाद हमारी जाने जिगर है, औलादुना अकबा, बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। तो मोहब्बत तबी गैर इख्तियारी, मोहब्बत अकली इख्तियारी होती है। यहाँ इस मोहब्बत से मोहब्बत अकली मुराद है, इसलिए कि मोहब्बत इख्तियार अपने औलाद से ज़्यादा मोहब्बत होती है, माँ बहन से ज़्यादा मोहब्बत होती है, वो मोहब्बत गैर इख्तियारी। यहाँ मोहब्बत अकली है जो कि इख्तियारी है। मोहब्बत से मोहब्बत अकली मुराद है, मोहब्बत तबी मुराद नहीं। एक मसला, हमारे बाज़ बुज़ुर्ग जैसे कि हज़रत मौलाना यहया कांदेलवी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शेखुल हदीस के वालिद माजिद हैं, बड़े आलिम, हजरत जी फरमाते इससे मोहब्बत तबी मुराद है। मोहब्बत तबी भी है कि इंसान को अपनी औलाद से इतनी मोहब्बत नहीं होती जितनी मोहम्मद रसूलल्लाह से होती है। आप कहेंगे कैसे? फरमाते आपकी तवज्जो नहीं है, आप इसको आजमा करके देखो, जब दोनों का टकराव हो जाए, औलाद अगर बेटा आपका लायक काबिल बेटा वो मोहम्मद रसूलल्लाह को गाली दे दे, उसको आप कत्ल करेंगे नहीं करेंगे? कहते हैं लोग कत्ल करते मार देते, ये इस बात की दलील है कि मोहम्मद की मोहब्बत वो राजे है और औलाद की मोहब्बत मरजू। किसको समझ में आ गया? फरमाए इंसान की तवज्जो तो नहीं होती है लेकिन हकीकत यही है कि हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत राजे है। लाजमन हत्ता कुन हब्बे लिम वालिदी वलदी वन्नास अजमईन मुत्तफ़िकुन अलैह।